आज का शब्द है स्नोर। इसका अर्थ होता है खर्राटे लेना। इस शब्द के उदाहरण हैं ही स्नोर्स लाउडली वाइल स्लीपिंग। वह सोते समय जोर से खर्राटे लेता है। एट नाइट साउंड ऑफ स्नोरिंग स्केयर्स मी। रात को खर्राटों की आवाज मुझे डराती है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और इंग्लिश लर्निंग हब को सब्सक्राइब करना ना भूलें।